ਉਦੋਂ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਚਾਈਨਾ ਉੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਵਸਾ ਲੈਂਦਾ ਆ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੰਨੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ। ਅਕਸ਼ੇ ਕੁਮਾਰ ਤੇ ਸਾਇਨਾ ਨੇਹਵਾਲ ਦਾ ਟਵੀਟ ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਸੀ, ਵਰਡ ਟੂ ਵਰਡ ਸੇਮ ਸੀ, ਤੇ ਇਹ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਟਵੀਟ ਕਿਹਦੇ ਤੋਂ ਕਰਵਾਏ ਨੇ ਤੇ ਕਿਹਦੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ। ਐਮੀਗੇਬਲ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਟਵੀਟਸ ਇੱਕ ਵਰਡ ਸੇਮ ਸੀ, ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਕ੍ਰਿਪਟਡ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਆਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲ ਦਿਓ, ਉਹ ਬੋਲਦੇ ਪਏ ਆ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰ ਆ, ਜਦੋਂ ਬਲੈਕ ਲਾਈਵਸ ਮੈਟਰ ਦਾ ਚੱਲਿਆ ਸੀਗਾ ਹੈਸ਼ਟੈਗ, ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਟਵੀਟ ਕੀਤੇ ਸੀ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਬ ਕੀ ਬਾਰ ਟਰੰਪ ਸਰਕਾਰ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਦੋਂ। ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕ ਰਾਜ, ਆ ਮੋਦੀ ਦਾ ਕੀ ਲੋਕ ਰਾਜ ਇੱਥੇ, ਇਹ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਪੈਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਛਿੱਤਰ ਖਾ ਕੇ ਮੰਨਣਾ ਇਹਨੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਖਾ ਕੇ ਬਿਠਾਏ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਆਮਦਨ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਲ। ਮੋਦੀ ਚਾਹ ਵੇਚਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਤਾ। ਜੇ ਉਹ ਵੱਡੀ ਪੌਪ ਸਟਾਰ ਨੇ ਜਿਹਦੇ 100 ਮਿਲੀਅਨ ਫੋਲੋਵਰਸ ਆ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇ, ਨਾ ਉਹਨੇ ਕੁਝ ਗਲਤ ਕਿਹਾ ਸੀ ਹਲੇ, ਨਾ ਉਹਨੇ ਸਹੀ ਗਲਤ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਇਹ ਉਦੋਂ ਚਿੜ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਚੈਨਲ, ਮੈਂ ਮਨਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਟਿਵਾਣਾ। ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਤਕਰੀਬਨ 2.5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਸਮਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਸਰਹੱਦਾਂ 'ਤੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਹੋ ਸਕੇ। ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਟਾਈਮ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਆਏ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਪੰਛੀ ਦੇ ਪੰਖ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੋਗੋ ਆ ਉਹ ਛਾਪਿਆ ਅਤੇ ਨੋ ਫਾਰਮਰ ਨੋ ਫੂਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਦਿਖਾਇਓ ਥੋੜ੍ਹਾ। ਹਾਂਜੀ, ਕਦੋਂ ਬਣਾਇਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਪੇਜ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪੋਸਟ ਪਾਉਂਦੀ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਉਹ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਸਾਨੀ 'ਤੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਅੱਜ ਤੋਂ 26 ਜਨਵਰੀ ਦੀ ਪਰੇਡ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਦੀ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਸੀ ਵੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਆਪਣੀ ਪਰੇਡ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਾਫੀ ਰੌਲਾ ਪਾਤਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਮਾਹੌਲ ਕਾਫੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਵਗੈਰਾ 'ਤੇ ਵੀ ਪੋਸਟ ਆਉਣਦੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪਾਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਸਾਰਾ ਮਤਲਬ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਆ, ਵਧੀਆ ਆ ਸਭ, ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਅੱਤਵਾਦੀ, ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਲੰਗਰ ਲਾਏ ਹੋਏ, ਜਿੱਦਾਂ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦਾ ਸਾਂਝੀਵਾਦ ਦਾ ਜੋ ਸੁਨੇਹਾ ਨਾ ਉਹ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਇੱਥੋਂ, ਮਤਲਬ ਸਭ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ। ਹੋਸਪਿਟਲ ਬਣਾਏ ਹੋਏ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਕੱਲੇ ਕਿਸਾਨ ਲੰਗਰ ਛਕਦੇ ਪਏ ਆ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆ ਇੱਥੋਂ ਲੰਗਰ ਛਕਦੇ ਪਏ ਆ। ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਲਈ ਖੜ੍ਹੇ ਆ ਸਾਰੇ ਲੋਕ, ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਲੜਨ ਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਾਂਝੀਵਾਦ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇੱਥੇ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੈਰੀਗੇਟਿੰਗ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਨੁਕੀਲੇ ਸਰੀਏ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕੰਕਰੀਟ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਡੈਮੋਕਰੇਟਿਕ ਦਾ ਘਾਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੱਖਿਆ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਵਾਗਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਹੀ ਆ? ਇੱਕ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਤਾਂ ਲੱਗਿਆ ਦਿੱਲੀ ਮੇਂ ਆਪਕਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬੋਰਡ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਵਾਗਤ ਲਈ ਨੁਕੀਲੇ ਸਰੀਏ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਜੀ ਰੋਕਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀਗੇ ਮਤਲਬ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਘੇਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਲ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੱਲ ਵਗੈਰਾ ਲਗਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲੀ ਆ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਸਿੰਗਰ ਰਿਹਾਨਾ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਆ, ਗ੍ਰੇਟਾ ਥੰਗਬਰਗ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਇੰਨੀ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਮਤਲਬ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਸਾਡੀ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਆ, ਸਾਡਾ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਨਾ ਕਰਨ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਆ, ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਨੁੱਖਤਾ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜੀ ਹੋਊਗੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੜੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਦੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਾਡੇ ਦੂਜੀ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਆ, ਦੂਜੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸੱਚੀ ਉਹ ਅੱਤਵਾਦੀ ਬੈਠੇ ਆ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਯਕੀਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਦੇਖੋ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ, ਵੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਧੱਕਾਣ ਹੋ ਨਹੀਂ ਦਿਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਉਣ, ਸਾਡਾ ਪੀਸਫੁੱਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ, ਸਾਡਾ ਹਿਊਮਨ, ਸਾਡਾ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਰਾਈਟ ਆ,
कि असं पीसफुली प्रोटेस्ट कर सकते हैं, जो तो सूद इजाजत नहीं दी जा रही तो डेमोक्रेटी का डेमोक्रेसी का कांड तो उदों ही हो गया, डेमोक्रेसी का तो कांड उदों ही हो गया जो ये कानून पास किए गए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल वे पास नहीं किए गए। आप सारे ने वीडियो देखिया भी कि पास किए गए कानून, वॉइस कॉल च वोटिंग लिया तो डेमोक्रेसी रूल ही नहीं पास किया गया, तो विरोध करना तो साडा हक आ, वह भी सानू रोकया गया, पहले दिल्ली आने तो रोकया गया, हुण इत्थे आए हुए हैं तो इन्होंने इस तरह की बैरीगेडिंग की आ कि जिहड़ी इंटरनेशनल बॉर्डरस से भी इन्नी सुरक्षा नहीं हैगी। चाइना उत्थों आ के ताडा उत्थे एक पिंड वसा लैंदा आ अपने इंडिया दे विच, इंडिया की सरहद के अंदर, उन्होंने नहीं रोकया गया। तो इतने अपने ही लोगों के खिलाफ इन्नी इन्होंने साजिश की हुई है भी डेमोक्रेसी कित्थे आ, कहण नूं तां लोकतंत्र आ पर है नहीं कोई लोकतंत्र देखण नूं मिलदा है। तो ये मतलब जिहड़े मतलब स्टूडेंट आ उन्हां दा बहुत रोल आ, मतलब कि बच्चे देखते आ ही देख के मतलब इतों तक जो सानू वेखण नूं उत्थों मिलता वीडियोज़ वगैरह वेख आप उही वेखदे आ, उही दा ही वेख के यकीन करदे, पर जिहड़ी असली तस्वीर हुंदी आ उह वक्खी हुंदी आ। तो जदों आपां उत्थे विच आउंदे आ विचरदे आ उदों ही आपां नूं पता लगदा भी असल च हो की रिहा। जे जिहड़े इत्थे कॉन्क्रीट दीआं दीवारां कीतीआं गईआं ने, कंडीलीआं तारां लगाईआं गईआं ने, जां बैरीगेटिंग दे अग्गे जां बैरीगेटिंग जिहड़ी कॉन्क्रीट दी दीवार कीती गई आ उहदे ते नुकीले सरिए लगाए गए ने, जे चीन दे बार्डर जां पाकिस्तान दे बार्डर ते होण उसनूं किस तरहां देखदे हो? देश दा जिहड़ा माहौल आ कुछ बदल नहीं जाऊगा? इत्थे जिहड़े नशीले पाउडर ने जां होर चीज़ां उधरों सप्लाई हुंदीआं ने उह रुक नहीं जाणगीआं? हांजी बिल्कुल सही गल आ कि जिथे आपां नूं इन्नी सुरक्षा करन दी लोड़ आ उत्थे होणी चाहीदी, ना कि अपने लोकां नूं रोकण लई। इत्थे जिहड़े लोक बैठे ने कि सानूं अपने ही देश दे, ना कि उह कितों बाहरों आ गए, जिद्दां इह कहिंदे खालिस्तानी ताकतां ने कोई भी उह किद्दां, मतलब इह खुद ही किसी भी मतलब कोई तत् नहीं हैगा उह गल बोलण दा, खुद ही प्रचार करी जा रहे आ उह अपने वल्लों ही बिना किसी प्रूफ दे, मतलब कोई प्रूफ नहीं हैगा इहनां दे कोल। ते जिहड़े उत्थे बैठे आ मतलब जिद्दां चाइना ने आपां वेख्या ही आ कि उहनां ने अपने इक पिंड वसा लिया, उत्थे इन्नी सुरक्षा हुंदी तां मतलब साडे अपने लोक ना शहीद होण, उत्थे इन्नी इहनां नूं सख्त करन दी लोड़ आ, ना कि इत्थे जिथे अपने लोकां नूं इहनां ने रोक के रख्या। ते नाले साडा तां राइट आ पीसफुल प्रोटेस्ट करन दा, इत्थे किहड़ा कुछ गलत काम कर रहे हां असीं कि जिहड़ा सानूं इन्नी मतलब रोकया जा रहा है, इन्नी मतलब सुरक्षा कर रखी आ अपने ही लोगों के अगेंस्ट। रिहाना की गल की आ, जो विदेशी ने वो साढ़े हक च बोल रहे हैं, इतों के जोड़े सितारे ने फिल्मी सितारे ने वो कुछ नहीं बोल रहे, जिन्होंने फिल्म बनाई पंजाबी किसानी से फिल्म बनाई काफ़ी पैसे कमाए, तो कंगना नरौत उसके खिलाफ भी ट्वीट कर रही है, उसनों किस तरह देख रही है? ये कहते नहीं भी पैसे दे के रिहाना तो ट्वीट करवाया, तो इन्हों कोई पूछण वाला हो भी इन्नी वड्डी सिंगर आ, इन्नी वड्डी पॉप स्टार आनू पैसे अं देवे, आ जड़े किसान इतने रुलते पाए वो पैसे देने उन्होंने। तो वेखण की गल ट्वीट वेख के उन्हें सिर्फ एक ट्वीट किया कि आप इस चीज़ बारे गल क्यों नहीं करते पे, हाले तो उन्हें यह भी नहीं कहा कि किसान सही ने या गलत ने। तो इन्होंने इन्नी मतलब जेडे बॉलीवुड के सितारे हुण तक कुछ नहीं बोले से वह सारे ने ट्वीट, तो तुम गल वेखी होनी एक अक्षय कुमार के सैना नेहवाल का ट्वीट बिल्कुल सेम से, वर्ड टू वर्ड सेम से, तो इस पता लगता पैसे दे के ट्वीट कि करवाए ने कि नहीं। तो जेडे हुण तक कुछ नहीं बोले से सारे इकट्ठे होकर हूँ इको गल बोलन इंडिया अगेंस्ट प्रोपेगंडा, तो पता सबनों है भी प्रोपेगंडा कर कौन रहा है, जेडे किसान लड़ते पे ने कि वह प्रोपेगंडा है नहीं, वो अपने हकों लिए लड़ रहे हैं, प्रोपेगंडा ये कर रहे हैं जेडे सानू गलत दिखा रहे हैं, असं तो अपने हकों लिए लड़ रहे हैं, तो असं अपने हकों लिए आवाज़ चुकेंगे। तो जे साडे हक च इंटरनेशनल कम्यूनिटी साडे हक च आवाज़ देन दी आ तो उन्हां दी आ, क्योंकि वो ह्यूमन राइट्स नूं सपोर्ट करते हैं, वो पीसफुल प्रोटेस्ट साडा जिहड़ा राइट आ उन्हें सपोर्ट करते हैं, तो यह साडा हक है तो वह साडे हक लिए खड़े हुए आ। तो जेडे बल्कि जेडे साडे खुद ने जिन्होंने साडे तो साडे पंजाब चा के फिल्मा बनाई, साडे सरदार बन बन के इन्होंने इन्ने पैसे कमाए हैं साडे तो, साडे अगेंस्ट बोलते पे आ, इंडिया अगेंस्ट प्रोपेगंडा इन्होंने हैशटैग चलाया। तो जो ट्वीट्स इन्हों बिल्कुल सेम टू सेम आ, तुम देखा होना इन्हों की वो कैबलरी एमीगेबल सोल्यूशन सारे के ट्वीट्स एक वर्ड सेम से, तो पता लगता भी इन्होंने स्क्रिप्टड दिता हो भी आपको लिख के देता तुम आ जाके बोल दो, वो बोलते पे आ। तो जी इंटरनेशनल कम्यूनिटी साडे हक में सपोर्ट कर, ये कहें कि इंटरनल मैटर आ, जो ब्लैक लाइव्स मैटर का चलिया सीगा हैशटैग उदो इन्होंने भी ट्वीट किए इंडिया वाले नु, साडे प्रधानमंत्री अमेरिका से जाके कहें अब की बार ट्रंप सरकार, उन्होंने इंटरनल मैटर नहीं सी उदों, इंटरनल मैटर नहीं सी, हुण जो साडे किसानों के हक च बोलते पे तो कहें साडा इंटरनल मैटर आ। मुख्य गल यह है कि जो किसी के मनुखी अधिकारों का कांड होगा वो किसी का इंटरनल मैटर।
मैटर नहीं है, वो सब का सांझी वालत का मैटर आ, पूरे वर्ल्ड का मैटर आ। इतने कोई ये नहीं है कि कोई सिख आ, कोई हिंदू आ, कोई किसान आ, कोई नहीं, हर किसी का यह मैटर आ, क्योंकि साढ़े अपने हकों की लड़ाई है। जो थोड़ा परिवार आ, पेरेंट्स ने, वो खेती नाल संबंधित ने, की काम करते हैं? वैसे तो मैं जट फैमिली तो बिलोंग करती हाँ, पर पापा मेरे पुलिस च ने, पापा नहीं आ सकते, मेरे फुफड़ जी नाल आए ने, डॉक्टर ने जी। हाँ जी, तो की लग रहा है तुसी थोड़े जिहड़े दोस्त ने, फ्रेंड ने, जिहड़े उन्हां च किद्दां दे विचार ने, अंदोलन नूं लैके की चर्चा चल रही है? मतलब दोस्त जिहड़े पंजाब दे उन्हां नूं तो सब पता, जिद्दां साडे अपने लागे उहदी जांदे आ लोकी, मतलब पिंडां चों जांदे आ लोकी, उन्हां नूं पता है वी कित्थे जांदे। पर जिद्दां मैं दस्सिया कि नैशनल इंस्टीट्यूट दी विद्यार्थी आ मैं, ते उत्थों अद्धे तों वध दूजी स्टेट दे बच्चे आ, मतलब अपने पंजाब तों बाहरले बहुत आ, कई सपोर्ट भी करते, कई विरोध भी करते, मतलब दस्या ना जिदा वीडियोस वेखते हैं, वो जो वेखते वे तो यकीन करते हैं भी जिहड़ी सरकार प्रचार करती है, टीवी चैनलों वाले जो विखाते हैं भी, कई सही च लगता भी उत्थे पता नहीं किहड़े लोग बैठे आ, कि खालिस्तानी ताकत लगाइया ये पिछे, कि इहोजे लोग आ, तो उन्होंने तो बस आही गल है भी तुसीं आ के वेखो भी है की आ इत्थे, क्योंकि उत्थे वेखना तुहानू उही लगना भी जो विखाते पे आ, कि उही सही आ, कि आ की करन दे आ ये लोग, इदा करते इदा, क्योंकि एक एक तरफ की तस्वीर दिखाते आ, भी इधरों में किसी ने फोटो खिंच के आ विखाता, उन्होंने तो उही मनना कि आही सही आ, इधरों अपने वाले आ विखाई जाते हैं, मतलब वेख के पता लगता भी असल सच्चाई की आ। हाँ जी, की नाम है जी? मेरा हरचरण सिंह बाजवा। सर, किस तरह थोनू लग रहा इतने आके तो बच्चों जी सेध दी है, सिक्ख्या दी गई है, बहुत वधिया है जो विचार ने बच्चे सड़ी लैके आए, इन्होंने विखाने शरीद की इतने जी, तुम आप लैके आए हो कि बच्चों ने कहा भी जाना? बच्चों ने कहा जी, इन्हें मोटिवेट किया सू, मैं अगे हो गया एक दो बार जी, अभी लोगों को मोटिवेट कर रहे, पिंड मोटिवेट कर रहे हैं, अजय जी डॉक्टर मैं जो मेरे क्लिनिक पेशेंट होंगे उन्होंने कहना जी भी तिना काले कानून रद्द कराइए, ये तो एक किस्म की अपनी भविख बचाने वास्ते आ जी, पंजाब का देश का भविख वास्ते जी, ता ही ये सारे वर्ल्ड वास्ते सब सारा वर्ल्ड जागरूक हो गया ना जी, कानून जो खतरनाक ने, अंदर नहीं मानी इतने आके साड़ी जमीन ही रहनी, आने वाले नस्ल की करनी इतने, नस्ल भुखिया मर जाएगी जी, इस करके अं मोटीवेट कर रहे लोगों को भी आके वेखो की हो असली देखो आके। पर गोदी मीडिया वालों तो प्रचार किया जाता है हालात बहुत खराब ने, किसी टाइम भी कुछ भी हो सकता है, किसानों ने जोड़ा तिरंगा सीगा वह अपमान किया, इदा के प्रचार किए जाते हैं, फिर भी तुम छोटे छोटे बच्चों इतने लैके आए हो, थोड़े मन च कोई खौफ नहीं सीगा भाई कुछ भी हो सकता? सानू कोई डर नहीं, लोगों को जागृत करना, तो भी लोग आन इस तरह अदानी बानी अपनी जमीन खड़ियाँ, बाबे बंदा सिंह 300 साल पहले सू जमीन दी, वो सर खोन लगे हम पंजाब को जो सारे देश को, ये बर्दाश्त नहीं करेंगे लोग जी। धन्यवाद जी। होर भी गुड़िया साढ़े नाल, हाँ गुड़िया की नाम है? सुखलीन कौर। की लग रहा है इतने आए हो तुम, गोदी मीडिया प्रचार कर रहे हैं देश विरोधी? मीडिया वेख गया है, 160 इन नैशनल चैनल है वेख गया, ये विखाना चाहते हैं कि इतने ये मतलब ये डरा चाहते हैं कि लोग इतों भज जाए, पर जिन्होंने अपने राइट्स लिए स्टैंड करना उन्होंने करना। डेमोक्रेसी का मतलब की होंगे कि लोग राज जो लोग आते मतलब अपने लीडर्स फॉलो करते हैं, हूँ जो फार्मर्स कहें कि ये बिल उन्होंने लिए नहीं वधिया, MSP नू लागू करो तो तुम क्यों नहीं मानते, मान लो जो ताड़ी की हो जूगी हूँ, वो दसन दे कि डेमोक्रेसी का मतलब हूँ लोक राज, मोदी का की लोक राज इत्थे, ये पागल हो गया, इन्हू कुट पैण वाली है, छित्तर खा के मनना इन्हें। की लग रहा वो सरकारां तां कह रही ने 1.5 साल वास्ते जां 2 साल वास्ते इन्हां ते रोक लगा दिंदे आ, अंदोलन चक लो किसानां नू इदां दे जिहड़े सिचुएशन ने उह दित्ते जांदे आ, की फिर जिद्दां किहा जा रहा है मोदी सरकार वल्लों भई 1.5 साल वास्ते कानून ने जिहड़े रद्द कर दिंदे आ, तुसीं अपना अंदोलन खत्म कर दो। अंदोलन असी के खत्म करिए, तुसीं पहला साडीआं गल्लां मन्नो, फिर तुसीं पहला साडी राइट्स मन्नो, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक कंट्री आ, हिस्ट्री दी बुक्स च ते इन्ना लिखा है कि डेमोक्रेसी, इंडिया इज अ डेमोक्रेटिक कंट्री एंड वाई दे आर नॉट फॉलोइंग आर, मतलब अपने राइट्स, साडे राइट्स आ, साडे फंडामेंटल राइट्स आ, कि असी बोल सकते हैं गवर्नमेंट नू कि साडी गल मन्नो, साडे को मतलब अपने डेमोक्रेटिक राइट्स हैगे, जे कंट्री डेमोक्रेटिक कंट्री आ तो लोगों के मतलब गल्लां नू मन्नण, नहीं तो कित्थों दी डेमोक्रेसी। वो तो कह रहे हैं किसानों को इसके बारे पता ही नहीं, तो सिखा के बिठाए भी ने किसी के, इन्हों तो आमदन दुगनी हो जानी है कानून। मोदी चाह बेचता सी ना, मोदी को बड़ा पता, किसान अनपढ़ होंगे आ, खेती का काम उन्होंने अनपढ़ ही ना आ जाता वा, उन्होंने सब पता वा, उन्होंने बिल पढ़िया ता वो धरने पर आए, नहीं तो इन्ने लोग धरने पर कभी इकट्ठे हो नहीं सकते, सारे पता है बिल, इन्होंने हौली हौली ना उन्होंने कहना तुम्हें साड़िया फसलों दो तो असं तुम्हें ठेका दें, जिते किसानों 40,000 मिलता उत्थे 80,000 दे के उन्होंने फसल लैके
तो पहली तो हौली हौली उन्होंने हाथ पा के तो उन्होंने बाद घट रेट से फसलों लिया करनिया वा तो फिर इदा तो किसानों के खुदकुशियां ज़्यादा वधनिया वा जी। ये भी कहा जा रहा है जिहड़ियां देश विरोधी ताकत ने वो फंडिंग कर रही ने, इत्थे तरह तरह के लंगर चल रहे हैं, बदामा के लंगर चल रहे हैं, हर तरह के पकवान मिल रहे हैं, तो लोगों इत्थे उत्साह करके लिया जाता है कि वह इत्थे इकट्ठे होण ते इकट्ठ वधे जिहड़ा विरोध करने इसनूं किस तरह दे जे किसानों को इन्ना पैसा हुंदा ते वह इत्थे धरना लाउण आउंदे पहला मैनूं आ दस्सणे ते इत्थे जिहड़ी फंडिंग आ ना इह लोग अपनी खुशी ना दिंदे पए आ, खालसा एड वाले हो गए वह लोगों की मदद कर रहे हैं, तो ये जिहड़े रिहाना वगैरह तो यह चढ़नदे आ ना ब्लैक लाइव्स मैटर सब तो ज़्यादा ट्वीट इंडिया चो होए सी उदों उन्होंने नहीं कहा यह साडा इंटरनल मैटर आ, जे वह वड्डी पॉप स्टार ने जिदे 100 मिलियन फॉलोवर आ उन्हें कहता कि आप ये बारे गल क्यों नहीं करेंगे, ना उन्हें कुछ गलत किया हले ना उन्हें सही गलत का दस्या ये उदों चढ़ गए इन्हों उदों अग लग गई, तो तुम मैं आ दसो जी ग्रेटा थंबर्ग तो उन्होंने भी इन्होंने पुट्ठा सीधा बोलिया इन्हों इन्नी नहीं अकल हैगी कि असी अपने पहला कंट्री अपनी जी प्रॉब्लम आ वह सोल्व करने बारे सोचिए कि जेडे बहरले लोग आ वो इन्हों की मदद चाहन दे, तो हाँ दिमाग च की भरिया वा कि सू समझ नहीं आती इन्हों की धन्यवाद जी। हाँ जी ये सन बच्चे जिन्हों का कहना है कि जे बाहरली कंट्री के लोग ने जोड़े वो किसानों की मदद कर रहे हैं तो इन्हों भी सोचना चाहिए जे कुछ गलत हो रहा है तो सारी दुनिया सारी पब्लिक है जो बाहरलिया कंट्रिया ने वो किसानों की सपोर्ट च आईया ने, जे गलत आई ये इदा के ट्वीट ने जोड़े वो किए जा रहे हैं, छोटे बच्चे भी ने साडे नाल। हाँ जी की नाम है? जी छोटे बच्चे भी मोदी मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं, उन्होंने भी पता है कि साडे नाल जिहड़ा धक्का है वो हो रहा है, तो माता जी ने साडे नाल उन्हां नाल भी गल करांगे। सत श्री अकाल जी, मेरा नाम सरबजीत है, मैं बटाले तो आई हाँ जी नासर के पिंड तो जी, मोदी को मनना पड़ेगा बस जी, हाँ बस अभी हम मना के फिर जाओ जी जी। धन्यवाद। हाँ जी ये सन जो कि पटियाले तो आए थे, इन्हों का कहना है कि हूँ असं इतों मोदी को मना के ही जावे, जोड़े कानून ने किसानों लिए गलत ने ते किसान अपना हक लेके ही बढ़ जाएंगे। कैमरामैन जतेंद्र टिवाणा के नाल मनविंदर सिंह टिवाणा, पंजाबी लोक चैनल कुंडली दिल्ली।